गुड मॉर्निंग बच्चों। आज मैं इंग्लिश में आपको राइट द एंडिंग साउंड ऑफ गिवन पिक्चर, यानी कि ये जैसे कि आपको लीफ दिख रही है, पत्ता दिख रहा है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं लीफ। लीफ फ यानी लास्ट का वर्ड है, वो अक्षर लेना है हमें और यहाँ पे फिल करना है। जैसे लीफ फ यानी एफ, एफ आपको यहाँ पे फिल करना है। ऐसे ये क्या है, एग, ग यानी जी, आपको यहाँ पे जी फिल करना है। ये है टेन, न मतलब एन, यहाँ पर आपको एन भरना है। ये रेड है, रेड कलर है इसलिए रेड, ड मतलब डी, आपको यहाँ पर डी लिखना है। ये है बॉल, ल मतलब एल, यहाँ पे आपको एल फिल करना है। इसी प्रकार से ये है हैट, ट माने टी, ये आपको यहाँ पर टी लिखना है। इसलिए आज आपने क्या सीखा क्लास में, शब्द का लास्ट वर्ड है उस पर आपको बोलकर वर्ड पे प्रेशर डालना है, उसी अक्षर को इसमें फिल करना है।